क्या आप सर्दी खांसी से परेशान हैं? तो ये नुस्खा आप ज़रूर आजमा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से तुलसी के पत्ते लिए हैं, थोड़े से मैंने अदरक के पत्ते लिए हैं। अगर आपके पास हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। साथ में ही थोड़े से मैंने यहाँ पे काली मिर्च लिया है, थोड़ा सा अजवाइन लिया है, थोड़े से 2 जितने मैंने लौंग लिए हैं, 2 टुकड़े मैंने यहाँ पे अदरक के लिए हैं, थोड़ी सी हल्दी डाल दी है, 2 कप पानी डाला है। अब हम इसे उबालेंगे। इसे हमें आधा कप पानी होने तक उबालना है। उबालने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने पर हमें ये गरम गरम पीना है। तो ये बहुत ही राहत देता है सर्दी खांसी में।